आज है अक्टूबर 4, 2022 और हम सब यहाँ पे आए हैं मतलब एंजॉयमेंट के लिए वाटरफॉल। हम अपनी पूरी फैमिली के साथ आए हैं और हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। अभी तक तो मज़ा आ रहा है। नेचर का बहुत ब्यूटीफुल व्यू देखेंगे। बहुत बड़ा वाटरफॉल आएगा। आप आसपास का व्यू देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा अच्छा। आए हैं और यहाँ पे रास्ता भी बहुत कंफ्यूजन है, बट अभी तक हमें यहाँ पे ऐसे लग रहा है कि अब हम पहुँचने वाले I've been waiting for a sign. I don't want you going nowhere. I've been waiting for a sign. Wanna make you part of mine. I've been waiting for a sign. Don't you feel the same? You want it for us, even though you don't wanna say it. I've been saying it softly, with no words. You are spoken God. I'm waiting for you. Just waiting for you. Give it enough. ये एक बहुत ज़्यादा ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे रस्सी है और नीचे और यहाँ पे सब डिस्प्ले है अपने हैशटैग नानी जिंदाबाद और यहाँ पे और यहाँ पे स्टेप्स भी हैं और हमें भी यहाँ पे बहुत ज़्यादा एडवेंचर आ रहा है और नानी है तो नानी पहले जय श्री राम जा रहे हैं। ये हमारे साथ एक आज चलती है घबराते हुए ये जिनको घूमने आना था जिनको सबसे ज्यादा डर लग रहा है वो है मासी नानू, मिस्टर नानू। वहाँ पे अब मासी उतरने वाले, हम सब उतर गए। मम्मा भी उतर के, नानी और त्रिशा आगे है, यहाँ पे पापा और यहाँ पे मामी और अब हम मासी का चलो आप अरे अंजना मम्मी के साथ जाओ, उनकी कहाँ वीडियो बनाओगे। चलो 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 बेटा चलो। और अब हम यहाँ पे मस्ती कर रहे हैं। यहाँ पे व्यू बहुत बहुत ज़्यादा बहुत मस्त व्यू है यहाँ पे। मामी को बोलो आपकी वीडियो बनाएंगे, आप आके कमेंट नहीं करेंगे। ओके फोकस, ओके अब ठीक है। और इसी के साथ हम गए हैं वहाँ देखो। मम्मी आ रही है, दीदी को लगते हैं, आप काटे फिर बना दीजिए। और अब हम आपको सरप्राइज दिखाएंगे, जिस जगह की हम इतनी देर से इंतजार कर रहे थे वो है ढंटड़ान। अभी मैं आपको दिखाऊंगी, वहाँ पे आगे है मेन वाटरफॉल। ये देखो बहुत ज्यादा मस्त व्यू लग रहा है। यस, और यहाँ पे ये पहले नहीं था, मैं पहले भी आई थी यहाँ पे ये ऐसा बिल्कुल नहीं था और ये चीज़ बिल्कुल नहीं थी। तो अब हम मामी के साथ
अब हम दिस इज द डेली एडवेंचरस प्लेस और हैशटैग नानी सबसे ज्यादा और अब हम आपको बिग आजा मामी। अब हम यहाँ पे पहुँच गए हैं, बहुत खतरनाक। हाँ हमें अभी वाटरफॉल की शक्ल देखना बाकी है भाई। यहाँ पे अब बहुत पानी आ गया है क्योंकि पहले यहाँ पे पानी नहीं था। अब हमें जाना पड़ेगा हैशटैग सेव लाइफ। तो ये अब मेरे कदम पानी के अंदर जा रहे हैं। पानी बहुत ज़्यादा ठंडा है, मैं आपको पहले बता दूँ। 1 2 3 ओके। जय श्री राम। वाओ एंड हियर इज द फाइनल मोमेंट। यहाँ पे ओह माय गॉड यहाँ पे हम पत्थर के ऊपर चढ़ गए हैं। वो रे मामी और वो देखो व्यू, बहुत ज़्यादा धांसू व्यू है ये। और मैं आपको एक यहाँ पे एक बात बताना चाहती हूँ। ये आप देख सकते हो, मुझे सस्पिशियस लग रहा है। वहाँ पे छेद है देखो, बट एनीवे यहाँ पे पानी का विभाव इतना ज़्यादा है। और यहाँ पे पापा है, यहाँ नानी है। नानी आप यहाँ पे आ जाओ। मामू जूते खोल के जा। गंगा मैया धीरे बहो मेरी मैया में लक्ष्मण तो गंगा मैया धीरे बहो मैया मेरी मैया में लक्ष्मण राम गंगा यो मामू धीरे चलो यो मेरी मैया में लक्ष्मण राम गंगा मैया धीरे। यहाँ पे नानी द म्यूजिशियन हमारे साथ है। नानी इतना अच्छा गा रहे हैं। और यहाँ पे त्रिशा नहाने के लिए एकदम रेडी है। त्रिशा स्माइल करो, त्रिशा त्रिशा स्माइल करो, स्माइल स्माइल। और यहाँ पे पापा बहुत ज़्यादा मस्ती कर रहे हैं। बस एक ही मासी यहाँ पे अपने फोन के ऊपर लगी है। यहाँ पे मामी विद अ बिग सेल्फी, नानू विद फोन विद सेल्फी। अब यहाँ पे मामी को वेट करना पड़ेगा धूम धूम धूम। और यहाँ पे और वहाँ पे एक बहुत बच्ची गुफा है। और यहाँ पे नानी Stupid silence. अच्छा सा मीठा मीठा गाना गा रही You've been है। standing right there all along, even though it's been unspoken so long. I'm only waiting for you, just waiting for you to give it enough. No, I'm begging for you, just waiting for you to show me your love. 'Cause I wanna be certain we don't have to be lonely, we don't have to be hurting. 'Cause I'm feeling like you and यहाँ पे I बहुत are perfect. मस्त व्यू आ I रहा है। don't wanna be sorry, I don't wanna think every यहाँ पे night अपना about मुझे how व्यू का we've नाम been बता so blind. यहाँ पे कितने I've से लगता है बहुत waited गहरा, till it's too बिल्कुल गहरा है। late यहाँ मतलब पापा यहाँ पे for lovers who और are यहाँ मम्मा बुला रही undiscerning. सबको। I just यहाँ wanna पे be certain. you know evaporation I हो don't wanna जाती waste है। all our ये देखो time हर जगह पानी हो गया। wondering This is due to if we're water right. and Waiting for a sign, और ऊपर से wanna इतना make you तगड़ा part पानी of आ रहा है mine. ना। I've been waiting for a sign, I don't want you going away. I've been waiting for a sign, और यहाँ wanna पे make you गाड़ी part of लगाई हुई mine. पत्थरों की I've तकी। been waiting for a sign, अच्छी बात है, don't क्या you है? feel the same? You चलने के want it लिए for us, छोड़ गए। even चलो अब though हम पॉज you करते don't हैं। wanna say.